Hi Bhutabadi, how are you all? I hope you all are doing great and are in great spirits as well. Welcome to the very session and I want all of you to join me ASAP and just let me know if I'm audible and that I'm visible and you all can see me, hear me properly. Just let me know. Give me a cheer, give me a thumbs up, give me some kind of confirmation, right? Perfect. I think we are live now and let's just begin the show without any further ado. Alright. So, welcome to the very session, Bachchawadi. My name is Nidhi Arora and in case if you happen to bump into our Unacademy Plus subscription, then do not forget to apply my code which says here. See, here it is clearly visible by the name of the code. The code reads as NIDHI01. Through this code, you can get a discount of flat 10% off and ace your school exams with Unacademy. Alright. So I very well know that this is our very first session. And you all must be pondering as to who this person is. Basically, na jaan na pehchaan tu mera mehman types wali situation ho gayi hai, hai na? So I would love to take this time out and take this opportunity to introduce myself to you. So let me be the icebreaker for the day and let me just take this time out to introduce myself to you. And meanwhile, till the end of time, I want all of you to feel at home, relax, sit back, calm down and chill out for a while, right? So hi dear learners, my name is Nidhi Arora and I'm your educator only on Unacademy. I'm a graduate from Hansraj College, Delhi University. And I'm also a master's in chemistry from Jamia. I've been in education sector, education space as you call it, for quite a good while now. And in all these years of experience in teaching, I've been fortunate enough to get my hands on the students coming from SSC and NDA backgrounds. And I've also dealt with the students and their anxieties who belong and who tangle with CBSE and state board examinations. Right, so that's about it. I think that you will get to know a lot many things about me, myself, in a due course of time. Right, chalo ji, aaj ka topic ab kar dete hain start. Bilkul, puri zoro shoro ki tayyari ke saath. तो बच्चा आज जो है हमारा जो आज का वेरी फर्स्ट यानी कि बहुत ही शुरुआत का चेरी ऑन टॉप वाला जो टॉपिक होगा ना वो बिल्कुल ही क्रिसमसी सा होगा तभी मैं ना आप लोगों के लिए क्रिसमसी थीम लेकर आई हूँ. सो टुडेज वेरी फर्स्ट टॉपिक इज द वेरी फर्स्ट चैप्टर ऑफ योर हनी ड्यू बुक जिसका नाम है द बेस्ट क्रिसमस इन द वर्ल्ड. यानी कि अब यहाँ पे खाली क्रिसमस की भी बात नहीं है, प्रेजेंट भी है साथ में. ठीक है, उसको मैं खा गई, आई वाज स्टार्व्ड. तो मैं यहाँ पे पूरा बताती हूँ. टॉपिक है बेटा हमारा द बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट इन द वर्ल्ड, राइट? एंड दिस चैप्टर इज मेजरली या फिर प्योरली एकदम अच्छे से एकदम पूरा हमने क्रिसमस पे ही बेस थीम रखा है. पूरा आपको दिखेगा यहाँ पे और बहुत ही एक्साइटिंग, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी होने वाली है इसकी, विच हैज बिन प्रोफाउंडली रिटन बाय माइकल मॉपर्गो, राइट? अब ये जो हमारे माइकल मॉपर्गो है, हमारे माइकल मॉपर्गो बोलते हैं कुछ लोग, माइकल मॉपर्गो बोलते हैं. अब इनका जो पूरा नाम है ना, ये बेसिकली माइकल मॉपर्गो है, जो कि बिल्कुल सदर्न नेम जैसा लग रहा है प्लस विदेशी नाम है, फॉरनर, फॉरन नेम है. बट हम बिल्कुल भी घबराएंगे नहीं व्हेन इट कम्स टू रिमेम्बरिंग दीज नेम्स, राइट? अब हम यहाँ पे ये देख लेते हैं कि द बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट इन द वर्ल्ड का एक्चुअल मीनिंग है क्या इस चैप्टर से अगर हमें रिलेट करना है तो. सो द बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट इन द वर्ल्ड का मतलब है भैया सबसे बेहतर, सबसे बेस्ट, सबसे अच्छा क्रिसमस का. क्रिसमस क्या है? फेस्टिवल है क्रिश्चियंस का. उनका जो है तोहफा, प्रेजेंट यहाँ पे वर्तमान वाला प्रेजेंट नहीं है बेटा, ये वाला जो प्रेजेंट है ये हमें गिफ्ट से रिलेटेड बातें बता रहा है, जो हमें क्रिसमस पे यहाँ पे सांता क्लॉस आके गिफ्ट्स देते हैं ना, वो वाले गिफ्ट्स हैं ये. तो यहाँ पे प्रेजेंट का मतलब है तोहफा, बेसिकली गिफ्ट इन द वर्ल्ड, यानी कि संसार का सबसे बेहतरीन क्रिसमस का तोहफा क्या हो सकता है बेसिकली? क्या ये कोई गाड़ी है, क्या बंगला है, क्या मकान है, क्या ही दे दिया, मतलब रिची रिच बना दिया क्या इन्होंने, या फिर किसी बच्चे को ढेर सारी चॉकलेट दे दी,
you will have to figure out the सस्पेंस एंड द मिस्ट्री. आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगा के सोचते रहेंगे. ऑल राइट, चलो जी मैं यहाँ पे प्रेजेंट का जो है मतलब बता देती हूँ, आप लोगों को वाकिफ करा देती हूँ बिफोर वी डाइव इन टू आर टॉपिक. राइट, चलो जी एक सेकेंड, जस्ट गिव मी अ मिनट एंड आई विल जस्ट स्टार्ट विद द टॉपिक. ओके, या श्योर, देयर यू गो. प्रेजेंट का मतलब होता है बेटा, प्रेजेंट माने गिफ्ट यहाँ पे. और ये सारे गिफ्ट्स मुझे बहुत आराम से दिख रहे हैं. कहाँ से मिला हुआ है ये गिफ्ट? ये मुझे दिख रहा है, ये देखो ये रहा गिफ्ट. ठीक है, तो क्रिसमस पे बहुत सारे लोग जो है सांता क्लॉस आते हैं, ऐसा कहा जाता है, वो गिफ्ट्स देते हैं प्यारे प्यारे बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को. तो वही गिफ्ट से रिलेटेड कुछ जानकारी है. नाउ कैन वी हैव मे आई हैव योर अटेंशन ऑन आर डेकोरेशन? आज का जो हमारे डेकोर है वो बहुत क्रिसमसी लग रहा है, जिसमें मुझे ऊपर अगर हम देखें तो जिंगल बेल्स दिखाई दे रहा है. इफ यू कैन सी इट क्लियरली, आई होप यू कैन, आई बिलीव दैट यू कैन. ओके चलो जी, तो यहाँ पे मुझे ये क्रिसमसी बेल्स दिख रही हैं, प्लस यहाँ पे मैंने ऐसे लाइट्स लगा दी हैं जिससे एक ट्री को हम डेकोरेट करते हैं, प्लस मैंने ऐसे कुछ प्लांटर लगा दिया थोड़ा सा टू मेक इट लुक मोर एस्थेटिक. राइट, यहाँ पे मैंने जो है क्रिसमस ट्री लगाया है, जिसमें क्या होता है ऊपर टॉप पे स्टार होता है. तो आई जस्ट वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू राइट डाउन, पुट इट डाउन इन द कॉमेंट सेक्शन कि आप लोगों ने कभी क्रिसमस ट्री डेकोरेट करा है, कभी बनाया है अपने फ्रेंड्स के साथ, या फिर बीट अलोन, या फिर किसी स्कूल एक्टिविटी में. तो जस्ट लेट मी नो, आई वुड लव टू हियर फ्रॉम यू. राइट, चलो जी, आज का जो हमारा टॉपिक है बेटा, द बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट इन द वर्ल्ड, ये जो है मुझे बहुत एक्साइटिंग लगता है, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक, बहुत ही ज़्यादा फेबल भी है, बहुत ज़्यादा ऐसे कुछ इमेजिनरी लगता है लेकिन होगा नहीं. वंस यू डाइव इन टू द टॉपिक यू विल गेट टू नो कि भैया ये तो रियल बेस्ड स्टोरी लग रही है बिल्कुल. ठीक है, तो ना हाँ, हमारे ये जो हमारे राइटर साहब हैं इनकी बात ही कुछ और है, हमारे जो माइकल मॉर पुरगो हैं इनकी बात ही कुछ और है. इनके बारे में एक बार जान लेते हैं थोड़ी सी बातें, कि ना ये ना इंग्लिश स्टोरी टेलर रहे हैं, तो इन्होंने जब स्टोरीज लिखी हैं तो उसके ऑथर भी रहे हैं. ये कभी जो है स्टोरीज लिखते थे बहुत ज़्यादा, स्टोरी टेलर भी थे, स्टोरी नरेट भी करते थे, पोएट भी थे, कवि भी रहे हैं, ड्रामाटिस्ट भी रहे हैं ये. और उसके बाद ही ना आप जैसे छोटे छोटे बच्चों के लिए बहुत प्यारी प्यारी और रिलेटेबल स्टोरीज भी बनाते हैं. ठीक है, नोवेल्स बनाते हैं. तो यहाँ पे हम लोग इसी चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे कि ये वॉर के टाइम की कहानी है, यानी कि आपको जितनी क्यूट इस बैकग्राउंड के साथ, इस फेस्टिवल के साथ और इस लिंग्विस्टिक कल्चर के साथ आपको जितनी क्यूटनेस इसमें अटैच दिखाई दे रही है, उसके साथ अटैच उसकी वॉर भी है, यानी कि उतनी ज़्यादा भयंकर चीज़ भी आपको, कुछ ज़्यादा आपको सीरियसनेस भी दिखाई देगी इस स्टोरी में. यानी कि आपको सिर्फ हैप्पी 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 इंडेक्स, हैप्पीनेस इंडेक्स जो है आपको हाई नहीं करना है यहाँ पे. आपको कहानी को, इस चैप्टर को जो है बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिवनेस के साथ पढ़ना है. राइट, तो आई थिंक वी ऑल आर इन द सेम पेज. और हम जो है माइकल मोरपुर्गो के बारे में पढ़ लेते हैं. हमारे जो माइकल मोरपुर्गो हैं बेटा, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है, ही इज़ एन इंग्लिश बुक ऑथर, यानी कि अंग्रेजी के बुक्स, जो भी हमारी बुक्स होती हैं उसके ऑथर रहे हैं, लेखक रहे हैं, पोएट रहे हैं, कवि रहे हैं, प्ले राइट, प्ले राइट क्या होता है जी, ड्रामेटिस्ट रहे हैं, यानी कि नाटककार रहे हैं. तो इसको हम बहुत ही ज़्यादा अच्छे से समझेंगे बेटा. ठीक है, तो ये व्हाट डिड आई डू मैन, ओके ठीक है, ये पेन टेस्टिंग हो रही थी तो ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना है. आप लोग भी तो पेन फाइटिंग खेलते थे ना यार, मैंने कभी कुछ कहा है? बताओ जी. तो यहाँ पे हम लोग जो है प्ले राइट आए, ओके ठीक है, पहली क्लास है, माफ़ी मिल सकती है इसमें. तो धीरे धीरे वी विल गेट द हैंग ऑफ इट, डेफिनेटली. प्ले राइट क्या होता है जी? ड्रामेटिस्ट, एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू, ड्रामेटिस्ट. ओके, इसको हम हिंदी में नाटककार भी कहते हैं. नाटक करते थे मतलब प्ले करते थे, तो ये मत सोच लेना कि यार ये तो बहुत ही ज्यादा नाटकीय थे. ठीक है, हमेशा एक्टिंग करते रहते थे, हीरो विलन वो नहीं, ये रोल प्ले करते थे बेसिकली. ठीक है, तो स्टेज पे ये नाटककारी का काम करते थे बेसिकली. हु इज बेस्ट, हु इज नोन बेस्ट फॉर चिल्ड्रंस नोवेल्स, यानी कि बच्चों के ये जो नोवेल्स होते हैं उनके लिए बहुत ही ज्यादा फेमस थे, जाने माने थे, प्रसिद्ध थे, पॉपुलर थे. द
दिस लेसन रिसाइट्स अ क्रिसमस स्टोरी इन द मिडस्ट ऑफ अ वॉर. यानी कि बेटा ये जो हमारे लेसन है ना, दिस व्हाट इज दिस चैप्टर गोइंग टू बी अबाउट, इसके बारे में थोड़ा सा देख लो कि ये जो हमारे लेसन है ना, ये हमें रिसाइट करेगा, यानी कि बताएगा कि ये क्रिसमस स्टोरी है वॉर के बीच की, यानी कि जब लड़ाई चल रही थी, जब जंग लड़ी जा रही थी, उसके बीच की कहानी है, उस दौरान की कहानी है. तो यार एक बात सोचो कि यार हम लोगों के लिए तो फेस्टिवल्स दिवाली होली दिवाली आते हैं, है ना. अब ये जो हमारे बॉर्डर लाइन पे लड़ रहे होते हैं, बीट आर्म्ड फोर्सेस, बीट आर बटालियंस, जो भी लड़ाई कर रहे होते हैं या फिर वॉर के टाइम पे भी, क्या उनके लिए भी फेस्टिवल्स वैसे ही होते हैं? आपको बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिविटी के साथ पता चलेगा, ठीक है. अब ये जो झंझनाहट है ना, सिर्फ आपके दांतों में नहीं होगी, मैं बहुत लेम जोक्स मारती हूँ, तो उसको भी बेयर करना है, बेयर विद मी, मतलब फॉर सम टाइम एटलीस्ट. तो यहाँ पे मिड्स लिखो यार. मिड्स का मतलब होता है, क्या होता है जी, मिड्स्ट का मतलब होता है उस दौरान, ड्यूरिंग दैट टाइम, ठीक है. तो वॉर के टाइम की स्टोरी है ये, इसको हम सब लोग बहुत अच्छे से पढ़ लेंगे. अगर मुझे पेन अच्छे से दिखाई दे रहा हो तो मैं आपको बहुत ही अच्छे से लिख के भी बता दूँ, ठीक है. सीख जाएंगे सीख जाएंगे, दिल पे नहीं लेना है ज़्यादा. ओके चलो. तो ड्यूरिंग यानी कि मिडस्ट ऑफ वॉर, लड़ाई के दौरान ये सब चल रहा होगा. आई थिंक वी आर क्लियर बाय नाउ. गिव मी अ थम्स अप अगर आपको यहाँ तक की स्टोरी समझ में आई है. क्या क्या समझा है हमने? बेसिकली टॉपिक का नाम, यही दो चीज़ें सीखी है, और हमारे ऑथर का नाम. तो ये 1 मार्क का क्वेश्चन हमारा क्लियर हो गया है बहुत अच्छे से. टॉपिक का नाम क्या है? द बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट. प्रेजेंट मैम खा गई थी क्योंकि मैम को गिफ्ट बहुत पसंद है. सो द बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट इन द वर्ल्ड, इस पूरे संसार का सबसे बेहतरीन क्रिसमस का तोहफा. क्रिसमस पे हम क्या करते हैं, उसके लिए मैं आपको जल्दी से वो जिंगल बेल्स वाली राइम भी सुनाऊंगी, टेंशन नहीं लेने का. सेकेंड ऑफ ऑल हम लोगों ने क्या सीखा? We got to learn about the author as well. तो हमें पता चला कि इस स्टोरी के, आपके पास क्वेश्चन आएगा एग्जाम में कि who is the author of the story, the best Christmas present in the world. तो आप बताएंगे, क्या बताएंगे जी? माइकल मॉरपुर को, ठीक है. तो ये नाम अच्छे से प्रोनाउंस करके बताना है. राइट, लेट जस्ट मूव ऑन, आगे चलते हैं, आगे देख लेते हैं कि वॉट द स्टोरी टेल्स यू अबाउट, क्या क्या और बता सकती है. राइट, वॉट एल्स डू वी वॉन्ट टू नो? यहाँ पे बेटा आपको पता चलेगा कि क्रिसमस पे ना हम सारे लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छा फील करते हैं, चाहे वो हमारे फेस्टिवल क्यों ना हो. यार दिवाली पे हमारे लिए क्या होता है, दिवाली इट्स लाइक वेरी मेजरली सेलिब्रेटेड फेस्टिवल, और ये जो फेस्टिवल डेज होते हैं हम बहुत ही ज़्यादा उसको प्रोमिनेंट मानते हैं, हम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं इन फेस्टिवल्स को. तो उनके लिए भी, क्रिश्चियंस के लिए सबसे ज़्यादा अहमियत देने वाले त्यौहार होते हैं ये, फेस्टिवल्स होते हैं. सो नथिंग लाइक इट ड्यूरिंग देयर फेस्टिवल टाइम, फेस्टिवल डेज, फेस्टिवल डेज भी उन्हें बोलते हैं. तो अब क्या है यहाँ पे कि कुछ सबको याद रहता है कि सबको गिफ्ट्स एक्सचेंज करने हैं, अपने नियर एंड डियर वन से मिलना है, फ्रेंडशिप्स जो है अपने बॉन्ड को स्ट्रॉन्ग करना है. तो वी टेक केयर ऑफ ऑल ऑफ दीज थिंग्स. बट वॉर के टाइम पे, जब वर्ल्ड वॉर चल रही थी या कुछ भी चल रहा था, तो उस टाइम पे क्या चल रहा होगा, जब ब्रिटिश और जर्मन्स में फाइट हुई हुई थी, उस टाइम पे उन दोनों का फेस्टिवल तो एक ही होता है ना, उनका गॉड वही है जीसस, वो उनको ही मानते हैं. तो उनका जो रिलीजन है, उनका बिलीफ जो है, क्या इनकी लड़ाइयों के बीच में आता है, उसके बारे में हम जानेंगे. तो आपका सोशल साइंस का भी यहाँ थोड़ा सा टच आ जाएगा और आपको मजा ही आ जाएगा ये स्टोरी सुन के. राइट, चलो जी. सो वेयर वी आर गोइंग टू बी टॉकिंग अबाउट बिफोर यू रीड, यानी कि स्टोरी को पढ़ने से पहले कुछ इंटरेस्टिंग आस्पेक्ट से भी वाकिफ हो जाओ इसके. ये कह रहा है बेटा, देर आर सम डेट्स और पीरियड्स ऑफ टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड दैट आर सो सिग्निफिकेंट दैट एवरीवन नोज एंड रिमेंबर्स देम. यहाँ पे बोला है बेटा कि ना हिस्ट्री में ना बहुत सारे ऐसे पीरियड रहे हैं, ऐसे दौरान रहे हैं, जैसे हिटलर का टाइम. हु डजंट नो अबाउट हिटलर, आई मीन हु डजंट, सबको पता है भाई, ठीक है, द वर्ल्ड नोज अबाउट हिम. तो यहाँ पे हमें पता है कि कुछ ऐसे बहुत फेमस आए गए जीव जंतु रहे होते हैं, एक ऐसी हिस्ट्री, एक पीरियड ऑफ टाइम रहा होता है जो ना सबको याद रहता है बहुत ज़्यादा.
तो वो भुलाई नहीं भूलता है पहली बात तो, वो इतना या तो बहुत ही ज्यादा नेगेटिव कॉनोटेशन में डिजास्ट्रस होता है, या फिर बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव टाइम होता है, जैसे कि महात्मा गांधी जी का टाइम है ना, जिसको कोई भी भुलाई नहीं भूल सकता है. तो दोनों ही हम एस्पेक्ट में देखते हैं. तो यहाँ पे बोला है कि सो सिग्निफिकेंट, यानी कि काफी अच्छे से आप उसको पहचान सकते हो, काफी प्रिसाइज होते हैं वो, जिसको आप ऐसे दूर से परख सकते हो कि हाँ ये वाली जो डेट थी ना, ये बाबर का टाइम था, ये औरंगजेब का टाइम था, ये हिटलर का टाइम था, ठीक है, तो ये जहांगीर का टाइम था, जो भी आपको टाइम जो है सब पता चलने वाला है, मतलब चला चला है आज तक. द स्टोरी यू विल रीड मेंशंस वन सच डेट एंड इवेंट. ये जो स्टोरी है ना, ये भी उन्हीं डेट की है. ऐसी ही कोई स्टोरी है जिसमें क्या हो रहा होता है, ये देखो, ये है इस पूरी कहानी का क्रक्स. हॉरक्रक्स है ये, हैरी पॉटर की तरह, ठीक है, जैसे हैरी पॉटर में हॉरक्रक्स था, यहाँ पे भी क्रक्स मिल जाएगा आपको. इट्स अ वॉर, यानी कि आप, यानी ये नहीं बोलोगे एवरीथिंग इज फेयर बिटवीन लव एंड वॉर. यहाँ पे जो है फेस्टिवल, रिलीजन, इनकी और वॉर के बीच में लड़ाई है, ठीक है. सो अ वॉर बिटवीन द ब्रिटिश एंड द जर्मन्स इन 1914, बहुत घमासान युद्ध हुआ था, ठीक है. इस वॉर को हम लोग, अभी देखो क्वेश्चन भी आ रहा है आपके पास में, कैन यू गेस विच वॉर इट वॉज? यस, वी ऑल नो दैट इट वॉज अ पीरियड ऑफ वर्ल्ड वॉर फर्स्ट, वेरी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. पहली बार जो है ये जो जंग छिड़ी थी, ये कब से लेके कब तक थी? डेट्स आर ऑल्सो गिवन. 28 जुलाई 1914 से लेके 11 नवंबर 1918, यानी कि 4 साल तक ये जो है जंगे मैदान की लड़ाई हुई थी ब्रिटिश और जर्मनी, इनके बीच में हुई थी, बहुत घमासान. लेकिन इनके गॉड जी तो एक ही है, तो इन्होंने क्या करा था अपने क्रिसमस के टाइम पे 1914 में, यानी कि जब लड़ाई चल रही थी, जुलाई में शुरू हुई है 28 जुलाई को, तो वॉट विल दे बी डूइंग जब क्रिसमस आया दिसंबर में? तो उन्होंने वो उस दौरान अपनी लड़ाई को, अपने मतभेद को, अपने आपस के आपस में जो जो भी डिफरेंसेस थे, डिड दे विदर दोज डिफरेंसेस अवे और नॉट, उन्होंने उन डिफरेंसेस को दूर भगाया या फिर नहीं भगाया, ये जो स्टोरी है दैट इज गोइंग टू बी ऑल अबाउट इट, ठीक है. तो इन सभी के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं. हमें क्लियर हो गया एस्पेक्ट, हमें पता चला स्टोरी का टाइटल क्या था, नाम बता दिया, फिर हमने उनके ऑथर के बारे में पढ़ा, फिर हमने जो है बिफोर यू रीड से एस्पेक्ट पता लगाया कि व्हाट इज दिस स्टोरी बेसिकली ऑल अबाउट, क्या है इसका क्रक्स. क्रक्स हमें पता चला, ये वॉर है ब्रिटिश और जर्मनी के बीच की, और उस दौरान की एक घटना है, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट है, जुलाई 28 1914 से शुरू हुई थी और नवंबर 11 1918 में खत्म हुई थी, राइट. तो इस वर्ल्ड वॉर के पीरियड को आज तक कोई ना नहीं भूल पाया है. कुछ और डेट्स भी हैं आप लोगों के लिए, फन के लिए है, बहुत इंटरेस्टिंग डेट्स हैं जो अभी हम लोग मिलके सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है. आपकी बुक में जो है हनी ड्यू बुक में कुछ ऐसे ही बहुत सारे एस्पेक्ट्स दिए हुए थे, तो मुझे लगा ठीक है मिलके सॉल्व कर ही लेंगे हम. क्वेश्चन आता है बेटा यहाँ पे, डू यू नो विच इवेंट्स द डेट्स बिलो रेफर टू? आपको पता है ये जो डेट्स नीचे दिए गए हैं, अब वैसे तो मैम ने आंसर लिख दिया, लेकिन फिर भी अच्छे से, ऑनेस्टी के साथ, ईमानदारी के साथ, आंखें बंद करके थोड़ा सा गेस मार के बताना मुझे, ठीक है. गेस करना है सबने. पार्ट ए में जैसे दिया हुआ है बेटा कि 4 जुलाई 1776, इट इज क्लियरली गिवन, ठीक है. 4 जुलाई 1776 को क्या हुआ था? यूज योर ब्रेन्स एंड देन डिसाइड अकॉर्डिंगली. ये मुझे ना स्पैम आ जाने चाहिए, कमेंट्स में भरमार हो जानी चाहिए, पता चल जाना चाहिए कि हाँ अरे ये तो बहुत ही फेमस इवेंट था, हमें तो बहुत अच्छे से याद है, ये दौर जिसमें अमेरिका जो है इट गॉट इंडिपेंडेंस, यानी कि अमेरिका गॉट इंडिपेंडेंट, अमेरिकन्स को जो है अपनी आज़ादी मिल गई थी, जैसे कि 15 अगस्त को हम भारतीयों को मिल गई थी, तो ऐसे ही ये अमेरिकन डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस है, यानी कि उन्होंने घोषित कर दिया था कि हम जो है स्वतंत्रता की ओर आगे बढ़ जाएंगे, यानी कि हो गया था उनका देश आज़ाद हो गया था. तो ये आल्बर्ट आइंस्टाइन की भी जब स्टोरी सुनते हैं तो हमें पता चलता है ना कि काफ़ी सारे लोग जर्मनी से अमेरिका भाग गए थे, क्योंकि वहाँ पे हिटलर आ गया था भैया, नाजी आ गई थी पार्टी, तो फिर बहुत ही ज़्यादा घमासान हालत हो गई थी. तो यहाँ पे हमें पता चला कि 4 जुलाई 1776, यानी कि हमारे से तो 200 साल से भी पहले से ये जो देश है आज़ाद पड़ा हुआ था, 200 साल, लगभग 200 साल. तो यानी कि इन्होंने तो डबल सेंचुरी मारी हुई थी हमसे पहले, तभी ये हमसे इतनी आगे चल रहे हैं बेटा, है ना. चलो जी,
अब यहाँ पे बी ऑप्शन आता है 17 दिसंबर 1903. 17 दिसंबर 1903 को क्या हुआ था? एंड योर टाइम स्टार्ट्स नाउ. मैं 3 सेकंड का टाइम दूंगी और सोच के जल्दी से इवेंट आ जाने चाहिए मेरे पास में. ओके, गो अवे. चलो चलो चलो, शूट योर कॉमेंट्स एंड देन आई विल डिसाइड किसका करेक्ट है किसका गलत है, व्हाट्स एवर इट बी. चलो 17 दिसंबर, या देख के तो मत बोलना, ऐसे कॉपी पेस्ट नहीं करना है. हुआ ये था बेटा कि हमारे ना दो शख्स रहे हैं ये, ठीक है, भारतीय नहीं है, हमारे नहीं है अपने, लेकिन हाँ ह्यूमंस तो है ना. तो विल्बो और ऑरविल, ठीक है, विल्बो और ऑरविल राइट, इन्होंने क्या किया था भैया? ये एविएशन में थे, जैसे पायलट होते हैं वैसे इन्होंने भी, ये बिल्डिंग में काम करते थे, ये एयरप्लेन्स की कंस्ट्रक्शन में काम करते थे. तो उस टाइम पे एयरप्लेन्स बने भी नहीं हुए थे, बहुत पहले की बात है, यानी कि 1903 की बात है, तब कोई ऐसे हवाई जहाज में नहीं घूमते थे लोग. तो उस टाइम क्या हुआ था बेटा, इन्होंने पहली बार इन्वेंट करा था, डिस्कवर किया था, खोज किया था, और ये ट्रायल पे गए थे पहली बार, हवाई उड़ान भरी इन्होंने, फ्लाइट पे गए थे और 12 सेकेंड के लिए गए थे, और इन्होंने डिस्टेंस कितना कवर किया था? 120 फीट. तो विच वॉज अ रियली बिग डील एट दैट टाइम, ठीक है. तो ये इतनी ग्रेट डील इन्होंने साबित करके दिखाई थी. सो विल्बर एंड ऑरविल राइट, ये जो हैं दो शख्स हैं, भाई भाई, ठीक है, मेड द फर्स्ट फ्लाइट, उन्होंने पहली यात्रा बनाई थी, जिसको हम उड़ान भरते हैं, पहली फ्लाइट, एयरप्लेन फ्लाइट बनाई थी, एविएशन में थे, क्योंकि ये रिमेनिंग इन द एयर फॉर 12 सेकेंड्स, 12 सेकेंड्स तक, 12 सेकेंड्स तक ये लोग हवा में रहे थे, एंड कवरिंग 120 फीट, और इन्होंने 120 फीट की दूरी कवर करी थी. भाई क्लैप्स होनी चाहिए इनके लिए, तो कुडोज टू दीज बॉयज. चलो जी, अब यहाँ पे बोला गया है, सी पार्ट है, 6 अगस्त 1945 में क्या हुआ था? ये दो सैंपल्स मैं आपको दे चुकी हूँ, सो आई होप दैट यू नो द ड्रिल एंड योर टाइम स्टार्ट्स नाउ. टिक टिक वन, टिक टिक टू एंड टिक टिक थ्री. ये तो बेटा इतना इतना मैसिव अमाउंट ऑफ डिस्ट्रक्शन इस दिन हुई थी, ये तो डूम्स डे था सबके लिए, तो मतलब इस डे को कोई भूल ही नहीं सकता है बेटा, हिरोशिमा डे था, क्योंकि 6 अगस्त 1945 को दो प्लेसेस, जापान के हिरोशिमा एंड नागासाकी, वहां पे हिटलर ने अटैक करवा दिया था ना, यानी कि जर्मनी के साइड से ही, अमेरिका के साइड से बेसिकली अटैक हुआ था, हिटलर ने नहीं कराया था, पार्डन माई वर्ड्स. हुआ ये था कि जो हमारे आल्बर्ट आइंस्टाइन है ना, वो जर्मनी छोड़कर भाग गए थे हिटलर की वजह से, वो आ गए थे अमेरिका, उनको लग रहा था कि यार ये ना आटम बॉम्ब बनाने की तैयारी कर रहे हैं. सो आल्बर्ट आइंस्टाइन ने फिर जो है अमेरिका को के प्रेसिडेंट को बताया उस टाइम पे कि यार ऐसे ऐसे जो ऑपोजिशन कंट्री है वो कुछ ना कुछ प्लान कर रहे हैं. तो बिफोर दे डू समथिंग ऑन अस, तो ब्रिटिशर्स ने ये सोचा, अमेरिका ने ये सोचा कि भैया हम जो हैं उनसे पहले वार कर देंगे, और उन्होंने बम फोड़ दिया फिर तो. इट वॉज एन एटम बॉम्ब, वो जो न्यूक्लियर बॉम्ब था बेसिकली, और न्यूक्लियर ब्लास्ट हुआ था हिरोशिमा और नागासाकी पे, जो जापान के दो बहुत फेमस प्लेसेस रहे हैं. और वहाँ पे इतनी मैसिव अमाउंट ऑफ डिस्ट्रक्शन थी कि भैया उनके जो म्यूटेशंस थे ना, आज तक जेनरेशन टू जेनरेशन प्रिवेल करते थे, राइट? तो हिरोशिमा डे था ये, एंड एटमिक बॉम्ब वॉज ड्रॉप्ड ऑन हिरोशिमा इन जापान ऑन दिस डे. जापान में हुआ था ये, राइट? चलो जी, लेट्स गेट गोइंग देन. एक और एक्टिविटी है, इसको फटाफट से कंप्लीट करते हैं, जस्ट सो अब जो है मुझे टॉपिक पे डाइव करना है, राइट? डी पार्ट है बेटा, यहाँ पे बोल रहा है 30 जनवरी 1948. क्या हुआ था इस दिन? 30 जनवरी 1948. 1948 को याद रखो भैया, 30 जनवरी तो बहुत फेमस डेट है, जो हम इंडियंस, हर भारतीय को तो एटलीस्ट पता ही होनी चाहिए कि इस दिन जो है हमारे गांधी जी का जो है असैसिनेशन हुआ था, यानी कि उनको असैसिनेट कर दिया था, यानी कि बस वो जो है ही वॉज नो मोर टिल दिस डेट. ठीक है, तो इस दिन तक तो है उनका नहीं, अब नहीं रहा था, एग्जिस्टेंस नहीं था फिर इस धरती पर. फिर आ जाता है अपने पास में 12 अप्रैल 1961 है, और 12 अप्रैल डेट है, इस दिन हुआ था भैया यूरी गगारिन, ये जो है हमारे यूरी गगारिन है, जो है पहले ह्यूमन रहे थे जो ऑर्बिट अर्थ के आसपास जो है उन्होंने फर्स्ट वो गए थे बाहर. तो
वो पहले ह्यूमन थे टू ऑर्बिट द अर्थ, यानी कि उन्होंने पूरा रोटेशन लगाया था अर्थ का, उन्हें पता चला था बहुत कुछ. सो ही वॉज द फर्स्ट मैन और द ह्यूमन टू ऑर्बिट अराउंड द अर्थ बेसिकली, राइट. लास्ट अप, चलो चलो कम ऑन, ये आपके लिए है. 28 जुलाई 1969 में क्या हुआ था? योर टाइम स्टार्ट्स नाउ. कॉपी करके कोई नहीं लिखेगा बेटा. टिक टिक वन, टिक टिक टू, टिक टिक थ्री, खलास. 28 जुलाई 1969 को बेटा नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो है पहले ह्यूमन रहे थे जिन्होंने अपना पैर, ही सेट हिज फुट फॉर द फर्स्ट टाइम, ही वॉज द फर्स्ट ह्यूमन सो टू से, जिन्होंने अपना पहला जो है पांव रखा था मून पर, चंद्रमा पर, राइट. तो ये भी हमारे लिए एक बहुत ही ज़्यादा ऐसे माइलस्टोन था और ये अचीवमेंट थी जिसको हमने मार्क किया है. चलो जी, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी थी. माय गॉड, इसने हमारी सोशल साइंस, इंग्लिश सबको जो है एकजुट कर दिया था, जोड़ दिया था, राइट. चलो अब आगे स्टार्ट करते हैं हमारे टॉपिक को. ये जो हमारी स्टोरी है ना, वापस आ जाओ, वापस आ जाओ और लेट्स जस्ट स्टार्ट. हमारा ये जो टॉपिक है बेटा आज का, वो है द बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट इन द वर्ल्ड. इस संसार का सबसे बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट है, तो मैं ये नहीं चाहती हूँ कि आप सोशल साइंस में खो जाओ, इंग्लिश में भी आ जाते हैं, थोड़ी सी लिटरेचर की बात कर लेते हैं बेटा. यहाँ पे क्या बोलता है बेटा, यहाँ पे बोला है, स्टार्ट होता है, आपको पता चलेगा स्टार्टिंग में इस पैराग्राफ में कि एक यहाँ पे आई कौन है बोल रहे हैं, बेसिकली हमारे माइकल, माइकल साहब भी, यानी कि हमारे जो ऑथर है ना, वो कहते हैं यार मैं ना उस टाइम पे जब लड़ाई चल रही थी वर्ल्ड वॉर वन की, तो वो अपने बारे में बताते हैं कि मुझे ना एक वो मुझे गिफ्ट मिला था, है ना, रोल टॉप डेस्क, उसको ना मुझे कुछ ना कुछ सुधारना था, खरीदना था, फिर मुझे उसके बदले में कुछ मिल गया, वो मुझे देना चाहता था मैं बेसिकली. तो आपको इस पैराग्राफ में बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में आइडिया लग जाएगा कि फर्स्ट पार्ट में क्या हुआ, ठीक है. इस कहानी के आपको तीन पार्ट्स मिलेंगे, तो फर्स्ट पार्ट आज की क्लास में हम कवर करेंगे पूरा अच्छे से, राइट. चलो जी, तो यहाँ बोला है कि आई स्पॉटेड इट इन अ जंक शॉप इन ब्रिटपोर्ट, अ रोल टॉप डेस्क. इन्हें ये कहाँ मिला था? आई मतलब माइकल बोलते हैं, माइकल मुरपोर बर्ग मुरपोरगो, ये साहब बोलते हैं हमारे कि मैंने स्पॉट किया था, मतलब मेरी नज़र पड़ी थी उसकी एक स्क्रैप शॉप में. जंक शॉप क्या होता है? स्क्रैप शॉप, या फिर आप उसे कोई कबाड़ खाना भी बोल सकते हो. ब्रिटपोर्ट एक जगह है, वहाँ पे मेरी नज़र पड़ी थी इस कबाड़ खाने में. किस पर पड़ी थी? अ रोल टॉप डेस्क, एक डेस्क था. उसकी फोटो देखो, अभी आपको दिखेगी, ये देखो ये है फोटो, एक रोल टॉप डेस्क है, मुझे क्लियरली दिख रहा है ये. तो यहाँ पे बोला है कि मैम मेरी नज़र पड़ गई थी रोल टॉप डेस्क पे. द मैन सेड इट वॉज क्लियरली 19th century एन ओक, और उस मनुष्य ने कहा था कि क्लियरली वो 19th century था और ओक, ओक क्या होता है बेटा? बलूत का पेड़ होता है. तो वो मैन कहता है, वो जो मनुष्य है ना, वो कहता है कि क्लियरली 19th century थी और ओक था. आई हैड वॉन्टेड वन बट दे वर फार टू एक्सपेंसिव. मुझे जो है वन मतलब मुझे वही वैसा ही एक चाहिए था, यानी कि एक रोल टॉप डेस्क चाहिए था, बट वो कुछ ज़्यादा ही महंगा था. डू नॉट वरी पीपल, मैं आपको एंड बाय द एंड ऑफ ईच स्लाइड सारे वर्ड मीनिंग्स क्यूमुलेट करके बताऊंगी, ठीक है. चलो जी, तो यहाँ पे बोला है कि मेरी नज़र पड़ी थी एक जंक शॉप पे, एक स्क्रैप शॉप थी, एक कबाड़ खाने पे थी ब्रिटपोर्ट में, वहाँ पे मेरी नज़र पड़ी एक रोल टॉप डेस्क पर. मनुष्य ने कहा, एक आदमी ने कहा, 19th century की बात है, यानी कि हमारे माइकल साहब ये चीज़ बता रहे हैं. एंड ओक बलूत का पेड़ है, ठीक है जी, यानी कि मौका है, दस्तूर है, ये वही वाली बात हो गई है. मुझे चाहिए था वैसे ही एक, बट दे वर फार टू एक्सपेंसिव, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा महंगा था. दिस वन वॉज इन अ बैड कंडीशन, ये वाला कुछ ज़्यादा ही खस्ता हालत में है. देखना कितना बुरा सा लग रहा है यार, ये बहुत ही बुरी हालत है इसकी, तो अर्जे पुर्जे सारे निकल रहे हैं इसके, है ना. द रोल टॉप इन सेवरल पीसेस, जो रोल टॉप है ऊपर वो जो डेस्क है ना, काफ़ी टुकड़ों में है. वन लेग क्लम्सली मेंडेड, एक जो पैर है इसका कुछ ज़्यादा ही ऐसे टूटा हुआ सा है, ठीक है, तो ये बहुत टूटा हुआ ही है. चलो जी, ये भी हमें पता चल गया है. जस्ट अ सेकेंड, यस,
तो यहाँ पे हमने कुछ चीजें देखी, हमें पता चला। ओके दिस वन वॉज इन अ बैड कंडीशन, ये वाला जो है बहुत ही बुरी हालत में था। द रोल टॉप इन सेवरल पीसेस, ऊपर का जो रोल टॉप था काफी टुकड़ों में था। वन लेग क्लम्सली मेंडेड, एक जो पैर था उसका बहुत ही ज्यादा टुकड़ों में था, बहुत ही ज्यादा बेरहमी से जोड़ा गया था उसको कि भाई ये जोड़ा ही क्यों हुआ है। स्कॉच मार्क्स ऑल डाउन वन साइड, बहुत सारे ऐसे नुकीले से मार्क्स थे एक तरफ पे कोने में, यानी कि बहुत ही खस्ता हालत थी उसकी, उसको रखा ही नहीं जा सकता था जो मेरे पास था। ठीक है, तो उन्होंने क्या क्या बोला यार, रोल टॉप डेस्क उनकी नजर पड़ी थी किस पर, इसको हम हाईलाइट करते हुए चलेंगे। ओके, यहाँ पे हाईलाइटर होगा हमारे पास में, रोल टॉप डेस्क पर नजर पड़ी, तो इसको ध्यान से देखेंगे। पहली बात तो ये, फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट। उसके बाद जो मैन था वो 19th सेंचुरी का और बलूत का पेड़ था, ये हमें पता होना चाहिए। मुझे चाहिए था एक ऐसे ही, लेकिन वो कुछ ज्यादा ही महंगा था बेटा। और ये वाला जो मेरे पास था वो बुरी हालत में था, रोल टॉप काफी टुकड़ों में था, एक पैर उसका क्लम्जिली मेंडेड, बुरी तरीके से जोड़ा हुआ था, स्कॉच मार्क्स थे उस पे, यानी कि नुकीले निशान थे एक पूरी तरफ में, तो कैसे ही खरीदा जाए उसको, नहीं, नॉट पॉसिबल एट ऑल। तो यहाँ पे क्या क्या बोला है इसको हम ध्यान में रखते हैं। यहाँ पे हमें पता चला क्लम्जिली मेंडेड, क्या होता है क्लम्जिली मेंडेड, ये होता है बेरहमी से जोड़ा है। ठीक है, बेरहमी से जोड़ा है, ठीक है, ये आ गया हमको समझ में। फिर बोला है यहाँ पे स्कॉच मार्क्स, स्कॉच मार्क्स क्या होते हैं, शार्प मार्क्स पूरी एक साइड में जुड़े हुए हैं, सो दिस शुड बी नोन टू अस। ये हो गया, मेरी नजर पड़ी थी, ये देखो ऐसा डेस्क है। मूविंग ऑन, फर्स्ट पार्ट है इसी में। इट वॉज गोइंग फॉर वेरी लिटिल मनी, अब जो मेरा पुराना वाला है ना वो बहुत ही कम पैसों में बिक रहा था, अगर मैं कबाड़ खाने को भी दूँ तो बहुत ही बुरे पैसे इसके जा रहे थे। आई थॉट आई कुड रीस्टोर इट, मुझे लगा यार मुझे उसे संभाल लेना चाहिए थोड़े और टाइम के लिए, जैसे गाड़ी लोग ऐसे वो सेल आउट करने में थोड़ा सा हेजिटेंट होते हैं, वैसे इसको भी लग रहा था यार पुरानी चीज़ होती है, ज़्यादा दाम भी नहीं मिल रहा है, सो वाई शुड बी इवन सेल आउट, सेल इट आउट इन द फर्स्ट प्लेस। ठीक है, इट वुड बी अ रिस्क, रिस्क वाली बात तो है, रिस्क है तो यू नो द रेस्ट, राइट, अ चैलेंज, बट आई हैड टू हैव इट। लेकिन मुझे यार एक चैलेंज भी था, लेकिन करना तो था ही, इतना तो क्लियर है, जोश है, जज्बा है, जुनून है, लेकिन बस ठीक है कर लेंगे, रिस्क है तो इसके, राइट। आई पेड द मैन एंड ब्रॉट इट बैक टू माई वर्क रूम एट द बैक ऑफ द गैराज, मैंने जो है उस आदमी को पैसे दिए और मैं लेकर आ गया। देखो जी, मैं उसको लेकर भी आ गया अपने वर्क रूम में जहाँ मैं कार्य करता हूँ, काम करता हूँ, मेरे गैराज के पीछे, राइट। आई बिगैन वर्क ऑन इट ऑन माई क्रिसमस ईव, ऑन क्रिसमस ईव, यानी कि क्रिसमस ईव क्या होती है बेटा, क्रिसमस के दिन वाली शाम नहीं होती है, कोई भी अगर ईव हो, अगर आपका बर्थडे ईव भी है ना, तो ईव का मतलब होता है वो जो दिन शुरू होने वाला है उससे एक शाम पहले। ठीक है, तो उसकी वो उसकी प्रीवियस नाइट होती है, प्रीवियस इवनिंग होती है, सो टू स्पीक, राइट। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं ईव होता है, एडम्स और ईव वाला ईव नहीं है ये, ईव होता है द प्रीवियस इवनिंग। ऑलराइट, एक्सक्यूज माय हैंड राइटिंग। ओके, तो यहाँ पे बोला कि यार मैंने काम करना शुरू कर दिया, मैंने उस आदमी को पैसे दिए और मैं घर लेकर आ गया अपने कार्यशाला में जहाँ पे मैं काम करता हूँ, और उसके बाद मैंने उस पर काम करना शुरू कर दिया। फिर क्या हुआ, ये देखो पैसे दे दिए उसने, ही हैड नो अदर ऑप्शन, ही हैड टू सेल इट आउट समहाउ और द अदर, राइट। चलो जी, तो अब देखते हैं अब क्या होता है, अब आगे ये होता है बेटा, आई रिमूव द रोल टॉप कम्प्लीटली एंड पुल्ड आउट द ड्रॉर्स, मैंने जो है रोल टॉप को पूरी तरीके से रिमूव करा और ड्रॉर्स को पुल आउट कर दिया, यानी कि खींचा ऐसे करके, आपको पता चलेगा देखो नेक्स्ट फोटो में, ड्रॉर्स को पुल आउट करना, यानी कि यहाँ पे देखो एक बार, लुक एट दिस पिक्चर एंड यू विल डेफिनेटली गेट टू नो व्हाट आई एम वांटिंग टू टेल यू। यहाँ पे बोला है बेटा ये जो जैसे ड्रॉर है ना, इसको यहाँ से पकड़ के पुल आउट करा, यानी कि खींचा, ठीक है।
तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहे हैं कि आई रिमूव द रोल टॉप, मैंने रोल टॉप को रिमूव करा ऐसे करके, ऊपर वाला जो पपड़ी सी थी कंप्लीटली पूरे तरीके से हटा दिया और मैंने ड्रॉज को पुल आउट करा। द वेनीर हैड लिफ्टेड ऑलमोस्ट एवरीवेयर, उसकी जो जंग थी ना, वो जो पपड़ी सी थी ना, वो ऐसे हर जगह से उठ गई थी। इट लुक्ड लाइक वाटर डैमेज टू मी, मुझे ऐसे लग रहा था कि यार पानी का कुछ नुकसान हो गया, ऐसे अजीब सा गंदी सी वो यू वाली फीलिंग आ रही थी। बोथ फायर एंड वाटर हैड क्लियरली टेकन दैट टोल ऑन दिस डेस्क, ऐसे लग रहा था आग और पानी दोनों ने जो है इसका सत्यानाश कर रखा है, यानी कि अगर किसी ने उस टेबल पे कैंडल जलाई है तो भी उसका बहुत बुरा हाल हो रखा है, वो बुझ बुझ के उसकी जो आग है, पानी किसी ने रखा है फैलाया है तो उससे भी वो जम चुका है बिल्कुल। टेकन दैट टोल यानी कि उन्होंने भी बस कर दिया, बिल्कुल बस हो गई है उनकी, सैचुरेशन पॉइंट आ गया है। द लास्ट ड्रॉअर वॉज स्टक फास्ट, लास्ट जो ड्रॉअर थी वो चिपक गई थी बिल्कुल। आई ट्राइड ऑल आई कुड टू ईज आउट जेंटली, मैं सब कुछ जो कर सकता था ना वो मैंने किया था, जिससे कि मैं आराम से उसको ईजी ईजी बना सकूँ, उसको स्मूथ बना सकूँ। ठीक है, तो यहाँ पे भी कुछ वर्ड मीनिंग्स हम देखेंगे। यहाँ पे क्या क्या बोला है बेटा, जस्ट अ सेकेंड, ओके। तो यहाँ पे बोला है हमें कि जो रोल टॉप है उसको कंप्लीटली मैंने छोड़ा, ठीक है, उसको मैंने कंप्लीटली ऐसे निकालने की कोशिश करी। वेनियर, ये जो हमारा वेनियर है इसको हम पपड़ी बोल देते हैं, ऐसे लग रहा था कि यार वो निकलने को आ रही है बिल्कुल। ठीक है, इट डजंट सीम नाइस एट ऑल, वाटर डैमेज लग रहा था, सबने जो है अपना टेकन दैट टोल यानी कि टोल यानी कि बस हो गई है, अति हो गई है, अब तो जुर्माना भरते हो ना, तो यानी कि यहाँ पे टोल का कॉन्टेक्स्ट में मतलब है अति हो गई है। ऐसा हम बोलते हैं कोई भी चीज़ कि यार द स्टूडेंट्स हैव टेकन अ टोल ऑन माई मेंटल हेल्थ, कि आप लोगों ने अति कर दिया, परेशान कर करके सैचुरेट कर दिया, मेरे मेंटल हेल्थ पर बहुत अफेक्ट कर रही है ये चीज़ें। ठीक है, तो हेट कॉमेंट्स किसी के मेंटल हेल्थ पर टोल करते हैं, तो ऐसे ही हमने ये बता दिया। तो वो जो है पुल आउट करता है, ये देखो यहाँ पे ये जो मैन है 19th सेंचुरी का, ये पुल आउट कर रहा है ड्रॉअर को, खींच रहा है। ऑलराइट, फिर क्या होता है, इन द एंड आई यूज ब्रूट फोर्स। अब एंड में जो है मैंने बहुत ही ज्यादा ब्रूट, क्या होता है रूड, उस बल को लगाया ऐसे खींचते हुए, बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा था मुझे, मैंने ज्यादा जोर लगाने की ट्राई करी। ब्रूट होता है बेटा बेटे रूड, ठीक है, तो रूड बल लगाया मैंने, यानी कि बहुत ज्यादा ही कठोरता से बल लगाया, ठीक है, रूड। आई स्ट्रक इट शार्पली विद द साइड ऑफ माई फिस्ट, फिस्ट क्या होता है, ये होती है फिस्ट, ठीक है, ये दिस इज माई फिस्ट, तो इसको हम बोलते हैं फिस्ट। एंड द ड्रॉर फ्लू ओपन टू रिवील अ शैलो स्पेस अंडरनीथ अ सीक्रेट ड्रॉर, यहाँ पे क्या बोला है, कुछ सीक्रेट ड्रॉर निकल के आता है, तभी तो तोहफा निकलेगा। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, आई स्ट्रक इट शार्पली विद द साइड ऑफ माई फिस्ट, अपने ऐसे मैंने अंगूठे ऐसे मुट्ठी में जब मैंने बंद किया, फिस्ट फाइट खेलते हैं ना बेटा, पंजा लड़ाते हैं, तो यहाँ पे ये बोला है कि ये जो मेरा जो पंजा था हाथ का, उससे मैंने ऐसे खींचा शार्पली एक साइड, और मैंने जैसे ही उसको खींचने की कोशिश करी, द ड्रॉर फ्लू ओपन, एकदम से उड़कर ड्रॉ ऐसे ड्रॉर ऐसे खुला, दराज खुला टू रिवील, और उसने क्या खुलासा किया, अ शैलो बहुत ही ज्यादा कम स्पेस वाली स्पेस अंडरनीथ, यानी कि मेरे नीचे, मेरे ड्रॉर के नीचे, जिस नीचे मुझे जो है, यहाँ देखो ना बेटा, ड्रॉर के नीचे से छोटा सा स्पेस मुझे दिखाई दिया, अंडरनीथ होते हैं नीचे, बिल्कुल जस्ट नीचे, अ सीक्रेट ड्रॉअर, एक गुप्त, एक रहस्यमयी ड्रॉअर दिखी मुझे, दराज दिखा, राइट, देयर वाज समथिंग इन देयर, कुछ तो था उसमें जो मुझे देखना था। आई रीच्ड इन एंड टुक आउट अ स्मॉल ब्लैक टिन बॉक्स, मैं वहां पहुंचा और मैंने छोटा सा ब्लैक टिन का बॉक्स निकाला, सेलो टेप किया उसको, टू द टॉप ऑफ इट वॉज अ पीस ऑफ लाइंड नोट पेपर एंड रिटन ऑन इट इन शेकी हैंड राइटिंग, क्या बोला यहाँ पे, ओह लेटर मिला है, पत्र मिला है यहाँ तक किसी को, क्या ये कोई लव लेटर है, क्या ये कोई हेट कमेंट है जैसे स्टूडेंट कर देते हैं, क्या है ये, व्हाट इज दिस एंड हु दिस लेटर इज फ्रॉम, बेसिकली ये भी हमें जानना है। चलो जी, तो यहाँ पे बोला है एंड में मैंने बहुत ही रूड बल लगाया, मैं फटाफट चिपक गया, और फिस्ट क्या होता है, पंजा होता है,
पता होना चाहिए ये हमको फिस्ट होता है जी, पंजे से मैंने जकड़ के रखा था और ड्रॉर जो अपने आप उड़कर आई उसने खुलासा करा एक शालो। शालो क्या होता है? नारो। शालो को हम और क्या बोलते हैं जी? नारो। सी माय हैंडराइटिंग इज इम्प्रूविंग। बिंगो। नारो ड्रॉर निकल कर आती है बिल्कुल मेरे नीचे से। अंडरनीथ क्या होता है? बिल्कुल नीचे से। अंडरनीथ इज जस्ट, ओके, जस्ट अंडर, ठीक है, बिल्कुल नीचे से निकल कर आती है। एक सीक्रेट ड्रॉर कुछ तो था उसमें, छोटा सा टिन का बॉक्स, सेलो टेप किया हुआ था, लाइन थी उसपे नोट पेपर में, यानी कि कोई लेटर था। क्या था उस लेटर में? ये देखो भैया, बिल्कुल ठीक ऐसा ही कुछ इमेजिनरी जो है मैं सीन को क्रिएट कर रही हूँ आपके सामने, राइट? अब यहाँ पे कुछ लेटर है, कुछ आपको बताया जाएगा इस लेटर के बारे में, बहुत कुछ एक्चुअली। क्या बोला जाएगा बेटा यहाँ पे? यहाँ पे बोलेंगे हम जिम्स लास्ट लेटर रिसीव्ड जनवरी 25, 1915। जिम का जो लास्ट लेटर था वो हमें मिला था 25 जनवरी 1915 को। लास्ट लेटर यानी कि लास्ट लेटर जिम का मिला था हमें, तो यानी कि ये जो वर्ल्ड वॉर के बीच की स्टोरी है बेसिकली, कि क्रिसमस पे क्या हुआ था, ठीक है? तो ये ना प्रोबेबिलिटी चांसेस हो सकते हैं कि 1915 को ये लेटर जो है लिखा गया हो, ठीक है? तो यहाँ पे ये बोला है कि जिम का जो है हमें लास्ट लेटर मिला था, प्राप्त हुआ था 25 जनवरी 1915 को। टू बी बैरीड विद मी व्हेन द टाइम कम्स, कि शायद मेरे साथ ये दफन हो जाना चाहिए अगर समय आए तो। आई न्यू एज आई डिड इट, आई न्यू एज आई डिड इट दैट इट वॉज रॉन्ग ऑफ मी टू ओपन द बॉक्स। वो कहते हैं कि यार मुझे ऐसा लग रहा था यार, किसी की सीक्रेट तिजोरी को खोला नहीं चाहिए ना, तो बहुत गलत होगा अगर मैं किसी का सीक्रेट ऐसे देख लूँ। उसके लिए पर्सनलाइज लेटर होगा और किसी ने अपनी दफन की कथा भी लिखी है कि शायद मैं तब तक मर चुका हूँगा या जो भी है, ठीक है? तो जिम का जो लास्ट लेटर है वो मुझे मिला था 25 जनवरी 1915 को। अब टू बी बैरीड विद मी, यानी कि ये मेरे साथ ही जला देना चाहिए जब टाइम आए तो। फिर वो बोलते हैं यार मुझे ऐसा लग रहा है, यहाँ पे माइंड करना बेटा दो चीज़ें, कि यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा है, जहाँ पे भी कोटेशन मार्क्स आ जाए वहाँ पे डायलॉग्स हैं वो किसी और के हैं। अब यहाँ पे जो आए है वहाँ पे वो मैन बोल रहा है। मुझे पता था कि वो गलत होगा अगर मैं किसी का बॉक्स ऐसे खोलूँ, बट क्यूरियोसिटी गॉट द बेटर ऑफ माई स्क्रपल्स, यानी कि मेरे दिमाग में जो मुझे बेचैनी हो गई थी ना, उसमें क्यूरियोसिटी, उत्सुकता बहुत ज़्यादा जाग गई थी, ठीक है? इट यूजुअली डज, मतलब कि ऐसा होता है यार, मेरे साथ तो नहीं होता है बेसिकली, बट आई हैव हर्ड इट फ्रॉम मेनी ऑफ माई फ्रेंड्स। जो ऐसे कभी भी कोई स्टोरी चल रही हो या कोई सीक्रेट डिस्कशन चल रही हो, तो अब जो बहुत ही ज़्यादा फोमो, जिसको फियर ऑफ मिसिंग आउट वाली फीलिंग आ रही है, उसको हमेशा ये लगता है नहीं मुझे भी बताओ, आई ऑल्सो वॉन्ट टू नो व्हाट्स बिन गोइंग, व्हाट्स बिन हैपनिंग, ऐसे ऐसे करके। तो यहाँ पे इनके साथ भी यही हो रहा है यार, कुछ तो क्यूरियोसिटी है। या फिर किसी को, अगर आपकी किसी फ्रेंड ने सोचो आपको बोल दिया कि यार आई वॉन्ट टू टेल यू अ सीक्रेट बट अभी नहीं, थोड़ी देर में बताऊंगा या बताऊंगी, तो आपको भी ऐसे हो जाएगा ना? मतलब बहुत सारे लोगों को होता है नहीं नहीं अभी अभी, अब तो तूने बता दिया तो यू वुडंट हैव टोल्ड मी, तो फिर मैं ऐसे पूछता ही नहीं, तो अब तो बताना ही पड़ेगा, अब तो बताना ही पड़ेगा, ठीक है? तो फिर यहाँ पे उसने ये बोला कि क्यूरियोसिटी बस चढ़ रही थी मेरे सर पे। इन साइड द बॉक्स देर वॉज एन ऑनवलप, एक ऑनवलप भी था उस पर, ठीक है? तो यहाँ पे दो वर्ड्स की मीनिंग हम देखेंगे। पहला जो है वो है अपना क्यूरियोसिटी। ओहो, ये है भैया उत्सुक, ठीक है? और यहाँ पे आ जाएगा फिर स्क्रैपल्स। स्क्रैपल्स का मतलब गूगल पे कुछ भी हो हम यहाँ पे मानेंगे बेचैनी, सर चढ़ रही थी, ठीक है? बेचैनी, चलो जी, बेचैनी की मात्रा पे कुछ दिक्कत हो सकती है, बट वील रिमूव दैट, राइट? दैट्स व्हाट वी आर क्योर फॉर, एक्स्ट्रा मात्रा हटा देते हैं। चलो जी, चलते हैं आगे। तो
तो यहाँ पे बोला है जिम का लेटर था जो कि हमें मिला था January 25th को, मेरे साथ दफन हो जाना चाहिए, वो तो बैरी हो जाना चाहिए जैसे ही मैं मरूँ। बोलता है यार ये तो अनफेयर हो गया है बहुत ज़्यादा, लेकिन मुझे ज़्यादा एक्साइटमेंट हो गई पढ़ने की, तो मैंने ऑनवलप भी देखा उसके अंदर था। देखो बिल्कुल इसी की तरह है ड्रॉअर, ऑनवलप भी देखते हैं। अब उस ऑनवलप में क्या था, लेट्स जस्ट रीड इट आउट। तो यहाँ पे बोला है बेटा द एड्रेस रीड, वो जो पूरा एड्रेस था ना वो क्या पढ़ता है, मिसेस जिम मैकफर्सन। ये मिसेस जिम मैकफर्सन के लिए था, 12 कॉपर बीचेस ब्रिडपोर्ट डोरसेट डोरसेट। यहाँ पे बोला है ये पूरा एड्रेस है, 12 कॉपर बीचेस ब्रिडपोर्ट डोरसेट, यानी कि ये कुछ ऑर्डर है, ये वही रोल टॉप बॉक्स डेस्क हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे 12 कॉपर बीचेस ब्रिडपोर्ट डोरसेट से कुछ आया है। आई टुक आउट द लेटर एंड अनफोल्डेड इट, मैंने वो लेटर निकाला और उसको खोलना शुरू करा, यानी कि अनफोल्ड किया। इट वॉज रिटन इन पेंसिल एंड डेटेड एट द टॉप, पेंसिल से लिखा हुआ था और डेट थी 26 दिसंबर 1914, यानी कि क्रिसमस। तो 26 दिसंबर 1914 के बारे में कुछ लिखा हुआ है ये। तो ये फर्स्ट पार्ट है बेटा यहीं तक ही, क्या क्या हमने पढ़ा है, लेट्स जस्ट ब्रीफ इट आउट, इसको हम ब्रीफ कर लेते हैं एक बार, ताकि हमारा जो है फर्स्ट पार्ट के क्वेश्चन आंसर्स अच्छे से हो रहे हैं। दो क्वेश्चन है, ज़्यादा नहीं है। यहाँ से हम लोगों ने देखा कि यार एक जंक शॉप में, एक कवाड़ की दुकान में जो है ब्रिडपोर्ट में, मैंने स्पॉट किया था एक रोल टॉप डेस्क। अब मैन जो था अर्ली 19 सेंचुरी का, ओक थी यानी कि बलूत का पेड़ था, मेरे पास था वैसे, लेकिन एक्सपेंसिव था ये वाला कुछ ज़्यादा ही, है ना। ये वाला जो मेरे पास था वो बुरी कंडीशन में था, द रोल टॉप जो है काफ़ी टुकड़ों में बटा हुआ था, एक पैर जो उसका था बेरहमी के साथ जोड़ा हुआ था, उस पर शार्प मार्क्स थे एक साइड पे। देखो यहाँ पे खस्ता हालत तो है ही इसकी। अब यहाँ पे बोला है कि यार बहुत ही ज़्यादा कम मनी, अमाउंट ऑफ मनी होने वाला है उसके लिए। मुझे लगा कि मैं उसको रिस्टोर कर लूँगा, सेव कर लूँगा, बट ये रिस्क हो सकता था, है ना, एक चैलेंज हो सकता था, बट मुझे चाहिए तो था ही। मैंने उस आदमी को पे करा, मैं उसको घर लेकर आया अपने वर्क रूम में और गिराज में मैंने रख दिया। उसके बाद क्रिसमस ईव पे मैंने काम करना किया शुरू, यानी कि 25 दिसंबर से भी पहले की बात है ये, एक शाम पहले की। मैंने जो है रोल टॉप को रिमूव किया, हटाया पूरे तरीके से, एक ड्रॉर को पुल आउट किया, और मुझे वेनियर मतलब वो जो पपड़ी जो है मैंने उसको हटा दिया था, डैमेज थी, फिर मतलब वो उसको खोलने की ट्राई कर रहा था, वो तो नया नया किसी और का रोल टॉप डेस्क खरीद कर लेकर आया है ना, और उसके अंदर से उसको गिफ्ट मिलता है, ठीक है, गिफ्ट में, गिफ्ट के रूप में उसको लेटर मिलता है बेसिकली। अब इसमें इसने बताया था यार उसकी इतनी, ऐसे लग रहा था आग और पानी ने जवाब दे दिया उस ड्रॉर पे, और मैं आराम से खींच रहा था, मैंने ड्रॉर खींची, उसमें से एक सीक्रेट ड्रॉर निकल कर आई, ठीक है। अब ये जो सीक्रेट ड्रॉर था उसमें शेकी हैंडराइटिंग में कुछ ना कुछ लेटर्स लिखे हुए थे। मुझे पता था अनफेयर होगा, लेकिन लड़ाई चल रही है अब, किसका ड्रॉर कबाड़ खाने में कुछ भी सामान हो सकता है, लेकिन वो किसी ने किसी को अपने नियर एंड डियर वंस के लिए लिखा, डियर वन के लिए लिखा होगा, राइट। तो जिम का लेटर था, नहीं जिम का लेटर रिसीव हुआ होगा, किसी ने लिखा हुआ था ऐसे कि जिम का लेटर रिसीव हुआ था इस डेट को और मेरे साथ दफन हो जाना चाहिए। मुझे पता है गलत होगा ऐसे ये सब कह रहे हैं, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट हो गई थी, जानने की इच्छा हो गई थी, ईगरनेस जाग गई थी। अब एड्रेस में ये लिखा हुआ था बेटा, मिसेस जिम मैकफर्सन, 12 कॉपर बीचेस ब्रिडपोर्ट डॉसेट, ये पूरा उनका एड्रेस था। मैंने लेटर को खोला, अनफोल्ड करा, बाहर एड्रेस लिखा होता है ना, तो उसमें देखा पेंसिल पे लिखा हुआ था टॉप पे 26 दिसंबर 1914, एंड दैट्स ऑल अबाउट इट, दैट्स इट बेसिकली। अभी तक फर्स्ट पार्ट में हमने यही पढ़ा है, क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं अभी तक हमने जो भी पढ़े हैं बेटा। तो क्वेश्चन नंबर वन हमको क्या कहता है, ये कहता है कि व्हाट डिड द ऑथर फाइंड इन अ जंक शॉप, या आपके लिए क्वेश्चन है, इसको हम डिस्कस करेंगे जैसे हम आगे आगे पार्ट्स करते हुए जाएंगे। तो ऑथर को जंक शॉप में क्या मिला, बेसिकली उसको एक रोल टॉप डेस्क मिला था, उसमें लेटर्स थे ड्रॉर में से, सीक्रेट ड्रॉर से निकल कर आ रहा था, है ना। तो हम उसके बारे में तो नहीं लिखेंगे, हम बेसिकली ये लिखेंगे जंक शॉप में उसे एक रोल टॉप डेस्क मिला था। तो यहाँ पे हम बोलेंगे द ऑथर फाउंड अ 19th century old, यानी कि 19वीं सदी पुराना रोल टॉप डेस्क, विच वॉज पुट अप फॉर अ सेल इन अ जंक शॉप, यानी कि सेल पे पड़ा हुआ था, बेचने के लिए था ना जंक शॉप पे, इसीलिए इट वॉज इन अ, अब बताते हैं वो इतनी बुरी कंडीशन में था, इट वॉज इन अ वेरी बैड कंडीशन विद सेवरल ब्रोकन पीसेस
as one leg was clumsily mended and scotch marks all down one side. तो यहाँ पे यही बोला गया है कि एक पैर तो बेरहमी से जोड़ा हुआ लग रहा था, भाई जोड़ा ही क्यों है, तोड़ी दो उसको, तो नुकीले निशान थे उस पर एक साइड में, ठीक है. तो क्यू एन ए टाइम का फर्स्ट क्वेश्चन हमने कर लिया है. सेकेंड क्वेश्चन ये है बेटा, वॉट डिड ही फाइंड इन अ सीक्रेट ड्रॉर, उसे सीक्रेट ड्रॉर में मिला क्या बेसिकली, एंड हु डू यू थिंक हैड पुट इट इन देयर, किसने रखा होगा, है ना. तो ऑथर को ना बहुत ही शालो स्पेस मिली थी, बहुत ही ज़्यादा नैरो स्पेस मिली थी, उसमें हम लेटर के बारे में पूरा बताएंगे. रोल टॉप डेस्क में उसके नीचे उसने ऐसे खोज खींचने का ट्राई करा, तो उसको जो है एक नोट पेपर मिला, जो लाइन था सेलो टेप से बंद किया हुआ था, उसने बस उसका जो है ज़मीर जाग गया. ज़मीर तो नहीं जागा, जागा होता तो वह नहीं खुलता, बट ही ओपन्ड इट एवेंचुअली. तो वहाँ पे नोट रिटन लेटर था शेकी हैंड राइटिंग में, कि जिम का लेटर, ये जो भी लेटर में लिखा हुआ था वो हमने यहाँ से यहाँ तक बता दिया. तो यहाँ पे ये बताया गया है कि हु डू यू थिंक हैड पुट इट इन देयर, आपके अकॉर्डिंग वो किसने रखा होगा. तो ऐसा लग रहा है बेटा ये जो है ना, क्योंकि एड्रेस दिया हुआ है मिसेस जिम मैकफर्सन, तो उन्होंने दिया होगा और अपना पूरा नाम उन्होंने लिखा है, एड्रेस लिखा है, तो शायद उनके द्वारा ही आया हो. सो इट सीम्स दैट द लेटर वॉज पुट इन साइड द बॉक्स बाय मिसेस जिम मैकफर्सन अलॉन्ग विद अ फुल नेम एंड एड्रेस रिटन ऑन द एनवेलप कंसिस्टिंग द लेटर. तो इन्हीं से ही आया है, वही जो है एड्रेस ही है, बिल्कुल यहाँ हम कह सकते हैं. तो बेटा जैसे ही हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट होगा, आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस यू टू सम लेटेस्ट एंड अमेजिंग फीचर्स ऑन अनअकैडमी. हमारे पास में ना एक बढ़िया सा फीचर है जिसका नाम है आस्क अ डाउट, जिसमें आप ना अनलिमिटेड डाउट्स पूछ सकते हो किसी भी टाइम पे और किसी भी समय में पूछ सकते हो. देर इज़ नो टाइम बाउंडेशन, देर इज़ नो बाउंडेशन इन जनरल, ठीक है. आपको हाई क्वालिटी वीडियो सोल्यूशन इंग्लिश हिंदी दोनों में मिलेंगे, आपको एग्जैक्ट मैचेस ऑफ क्वेश्चन भी मिलेगा, जो भी आप क्वेश्चन का सोल्यूशन चाहते हो दैट यू कैन गेट इन अ जिफी, यानी कि नो रियल टाइम. हाउ कैन यू गेट इट, बेसिकली आपको असिस्टेंस थोड़ी सी दिखानी होगी, आपको क्वेश्चन का वीडियो सोल्यूशन कैसे मिलता है बेटा, इसके लिए कुछ प्रोसेस है. क्लिक ऑन आस्क अ डाउट अनअकैडमी ऐप पे आप देखोगे आस्क अ डाउट ऑप्शन. आपको अपना कोई भी दुनिया में कोई भी संबंधित कैसा भी डाउट हो उसकी फोटो लेनी है, आपको उसको क्लिक करना है, सिलेक्ट करना है, आप उसको क्रॉप करोगे ताकि आपका जो क्वेश्चन है वो क्लियरली विजिबल हो, जो आपका डाउट है वो विजिबल हो. आपको फिर उसको कैटेगराइज करना है उसको एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंदर, जो भी आपका सब्जेक्ट का कैटेगरी है, ठीक है. फिर आप आराम से बैठ जाओ एंड आपको जो है पूरा वीडियो सोल्यूशन प्रोवाइड कराया जाएगा. अब इसके डूज एंड डोंट्स क्या होंगे, आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, मैं तो बेटा यही बताऊंगी आपको कि यहाँ पे दिया हुआ है कि आपको ना एक बार वन एट अ टाइम ऐसे जो है क्लटर नहीं होना चाहिए, पाइलॉन नहीं होना चाहिए आपका डाउट. रुको, सब्र रखो, सबका डाउट हर टाइप का डाउट सॉल्व होगा, लेकिन वन एट अ टाइम होना चाहिए आपका डाउट जो है, ऐसे भर भर के एक ही बारे में मल्टीपल डाउट्स याद रखना, नहीं भेजना, अवॉइड करना. उसके बाद अगर आप हैंड रिटन डाउट्स भेजते हो वो भी अवॉइड करना, क्योंकि हैंड राइटिंग पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है. तो ट्राई करना कि वो प्रिंटेड डाउट्स ही हो, ताकि आपका जो सोल्यूशन है आपको बहुत एक्यूरेटली और प्रिसाइजली मिल जाए, राइट. अब बेटा अनअकैडमी कॉम्बैट चैलेंज, जैसे कि आपको पता होगा कि जिसमें आपको स्कॉलरशिप वर्थ ₹1 करोड़ की मिल सकती है, विच इज़ अ मैसिव अमाउंट, और आप अपनी पूरी पढ़ाई, पूरी अकेडमिक सेशन की पढ़ाई फंड कर सकते हो अनअकैडमी पे. वो आप जीतो यार, आपको करना ही क्या है बेसिकली. फ्री लाइव टेस्ट होता है एंड्रॉयड पे 9th-10th वालों के लिए 11 बजे होता है, 6th-7th-8th वालों के लिए 12 बजे होता है हर संडे. आप टेस्ट डेट है इस बार 18 जुलाई, एनरोल कर लो फटाक से अपने आपको. अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन फीचर्स मैं आपको बता देती हूँ एक बार, कि लाइव अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन फीचर्स हैं जिसमें आप लाइव क्लासेस जो हैं अपने कंफर्ट जोन से घर बैठे बैठे दे सकते हो. अनलिमिटेड एक्सेस है आपके पास सारे कोर्सेज का. टॉप एजुकेटर्स जो कि इंडिया के जितने भी टॉप एजुकेटर्स हैं सब एक ही प्लेटफॉर्म पे है, यानी कि दे आर अंडर दिस वन अम्ब्रेला विच इज़ अनअकैडमी. आपको यहीं पे सारे सोल्यूशन मिल जाएंगे, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस होंगे, आपकी मेंटोरशिप गाइडेंस, आपको सब कुछ बताया जाएगा, आपको कैसे कैसे आप बेबी स्टेप्स लेके आगे आगे बढ़ने का है. लाइव टेस्ट सीरीज होंगी, बैच कोर्सेज होंगे, आपको पूरा प्रोवाइड कराया जाएगा, डिवाइड किया जाएगा आपको. अब अनअकैडमी आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन फीचर्स भी हैं जिसमें आपको वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी, ठीक है. आपकी पर्सनल क्लासेस होंगी, PTM होगी, जैसे पेरेंट टीचर मीटिंग होती है, आपको पूरा सिलेबस प्लान किया जाएगा, आपको सारे बेनिफिट्स मिलेंगे इसमें. अब हमारे पास अनअकैडमी आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की प्राइसिंग है जिसमें 3 months, 6 months, 12 months, 15 months, 18 months ऐसे ऐसे करके आप पे डिपेंड करता है कि आप
कौन से टाइप के फीयर सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो। उसके बाद बेटा ऑफर जो है सिर्फ और सिर्फ वैलिड होगा 16 जुलाई तक, ठीक है। तो आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है बेटा। कोई भी अब अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन का मेंबर बन सकता है बिल्कुल मुफ्त में, इसमें कुछ भी नहीं है आपको जो है करना, कुछ भी नहीं है। या तो आप पार्ट्स में पे करो या फिर जीरो कॉस्ट EMI पे करो, इट टोटली डिपेंड्स ऑन यू। वॉट एवर वे योर पॉकेट, योर पेरेंट्स पॉकेट अलाउज यू टू फंड योर एजुकेशन इन अ सर्टेन वे, यू कैन हैव इट, ठीक है। सोचना बिल्कुल भी नहीं है, आज ही इंस्टॉल करो अनअकैडमी ऐप एंड एक्सेस एंड अवेल ऑल द फैसिलिटीज। कैसे करते हैं? स्टेप वन, आपको जाना है अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे, आपको जो है इंस्टॉल करना है, चाहे वो आपका प्ले स्टोर हो चाहे वो एप्पल स्टोर हो, दोनों से आपका जो है आपका मस्त एकदम डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आप आस्क डाउट प्लस सब्सक्रिप्शन, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, जितने भी फीचर्स हैं उन सभी का फ़ायदा उठा सकते हो। यू कैन गेट बेनिफिटेड बाय ऑल द फीचर्स एंड बाय फ्री ऑल्सो, ठीक है। चलो जी, लेट्स एंड दिस सेशन ऑन दैट नोट एंड आई होप दैट यू ऑल फाउंड दिस क्लास इन्फॉर्मेटिव, क्योंकि हमने पार्ट वन तो बहुत ही झकास तरीके से ख़त्म कर लिया है। एंड आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट वन। टिल देन बेटा, bye-bye, but remember to like, share and subscribe Unacademy. So let's just crack it. Good luck. Bye.